सोसारी बटी या टैबलेट, टैबलेट को आयुर्वेद में बटी कहते हैं। ये बहुत ही उपयोगी आयुर्वेदिक औषधि है। जैसे कोई घर में सर्दी जुखाम होता है, सांस संबंधी बीमार, हम लोग मेडिकल में जाते हैं और मेडिकल से एलोपैथिक की दवा ले लेते हैं बिना पर्ची के। उसी तरह ये बिना डॉक्टर के पर्ची का आप ये दवा घर में रख सकते हैं और ले सकते हैं। अगर आपको सर्दी होती है, जुखाम होती है, कफ होती है और सीने में जकड़न होती है, अस्थमा है, सांस लेने में तकलीफ है, ये दवा रिसर्च बेस्ड आयुर्वेदिक मेडिसिन है। आप इसे घर में रख सकते हैं और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये बना किस चीज से है पहले देख लीजिए। ये आयुर्वेदिक जड़ी बूटी जैसे मुलेठी, ककड़ा सिंगी, मुक्ता शुद्धि भस्म, दालचीनी, सोंठ, तुलसी आदि जड़ी बूटियों से बना हुआ ये मिश्रण से बना हुआ ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है। और पतंजलि ने काफी रिसर्च करके ये बनाया है सोसारी बटी। और आजकल कोरोना का दौर, फेफड़े में जो इन्फेक्शन होता है ना, सांस लेना दुर्लभ हो जाता है आपको, ये लीजिए आपका फेफड़ा सुचारू रूप से काम करेगा। फेफड़े के जो टिश्यू हैं, सेल मर जाते हैं, वो पुनः जीवित हो जाएंगे। इतनी अच्छी मेडिसिन है ये। और इसे लेने की विधि क्या है? अगर खाली पेट ले सके तो भोजन से आधा घंटा पहले आप ले सकें 2 गोली, या खाना खाने के आधा घंटा 1 घंटा के बाद 2 गोली 2 बार लीजिए। अगर ज्यादा नहीं है आपकी बीमारी तो 1-1 गोली लीजिए। और छोटे बच्चे 5 साल से कम हैं तो उनको मत दीजिए। और गर्भवती महिला को बिना डॉक्टर को सलाह के मत दीजिए। और ये कहीं भी पतंजलि के स्टोर पे मिलता है, और नहीं तो ऑर्डर मी ऐप डाउनलोड कीजिए पतंजलि का और घर बैठे मंगाइए। इतनी अच्छी दवा है। हम लोग जो मेडिकल पे भागे भागे जाते हैं, एलोपैथिक दवाइयाँ का वो हमारी सर्दी खांसी अस्थमा को दवा देता है, पूरी तरह जड़ से खत्म नहीं करता। और ये पूरी तरह जड़ से खत्म करता है। जो कफ जमा हुआ सीने में उसको ये बाहर निकालता है। तो बहुत अच्छी दवा है, बिना डॉक्टर की पर्ची के आप ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए।